सिया राम जय जय राम। वह सुंदर पर्वत पर बहुत प्रकार के सब नए नए वृक्ष सदा पुष्प फल युक्त हो गए और वहां बहुत तरह की मणियों की खानें प्रकट हो गईं। सरिता सब पुनीत जल वही, खग मृग मधुप सुखी सब रही। सहज बयरु सब जीवन त्यागा, गिरि पर सकल करहि अनुरागा। सारी नदियों में पवित्र जल बहता है और पक्षी पशु भ्रमर तभी सभी सुखी रहते हैं। सब जीवों में अपना स्वाभाविक वैर छोड़ दिया और पर्वतों पर सभी परस्पर प्रेम करते हैं। सोह शैल गिरि जाग्रह आए, जिम जनु राम भगति के पाए। नित न्यूतन मंगल ग्रहतासु, ब्रह्मादिक गावहि जस जासु। नारद समाचार सब पाए, कोत कही गिर गेह सिधाए। शैल राज बड़ आदर कीना, पद पखार वर आसन दीना। पार्वती जी के घर आ जाने पर पर्वत ऐसा शोभायमान हो गया जैसे राम भक्ति को पाकर भक्त शोभायमान होता है। उन पर्वतराज के घर नित्य नए नए मंगलोत्सव होते हैं, जिसका ब्रह्मादि यश गाते हैं। तब नारद जी ने यह सब समाचार सुने तो वे कौतुकही हिमालय के घर पधारे। पर्वतराज ने उनका बड़ा आदर किया और चरण धोकर उनको उत्तम स्थान दिया। नारी सहित मुनि पद सिरुनावा, चरण सलिल सब भवनों से चावा। निज सौभाग्य बहुत गिरिवरना, सुता बोली मैली मुनि चरना। फिर अपनी स्त्री सहित मुनियों के चरणों में सिर नवाया और उनके चरणों पदक को सारे घर में छिड़काव किया। हिमाचल ने अपने सौभाग्य का बहुत बखान किया और पुत्री को बुलाकर मुनि के चरणों में डाल दिया। त्रिकालज्ञ सर्वज्ञ तुम गति सर्वत्र तुम्हारे, कहूँ सुता के दोष गुण मुनिवर हृदय विचार। सियावर रामचंद्र पद जय शरणम, शंकर हरिओम जय जय सिया राम। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजर बिहारी। राम सिया राम जय जय राम। और कहा, हे मुनिवर, आप त्रिकाल और सर्वज्ञ हैं, आपकी सर्वत्र पहुँच है, अतः आप हृदय में विचार कर कन्या के दोष गुण कहिए। कह मुन बिहस गुण मृदुवानी, सुता तुम्हार सकल गुण खानी। सुंदर सहज सुशील सयानी, नाम उमा अंबिका भवानी। नारद मुनि ने हंसकर रहस्ययुक्त कोमल वाणी से कहा, तुम्हारी कन्या सब गुणों की खान है। यह स्वभाव से ही सुंदर, सुशील और समझदार है। उमा, अंबिका और भवानी इसके नाम हैं। सब लक्षण संपन्न कुमारी, होए संतत पियहि प्यारी। सदा अचल यही कर अहिवाता, यही तेज सोपहि पे तुमाता। कन्या सब सुलक्षणों से संपन्न है। यह अपने पति को सदा प्यारी होगी, इसका सुहाग सदा अचल रहेगा और इससे इसके माता पिता का यश पावेंगे। होए पूज्य सकल जग माही, यही सोवत कछु दुर्लभ नाही। यही कर नाम सुमिर संसारा, त्रय चढ़हि पतिव्रत असिधारा। यह सारे जगत में पूज्य होंगी और इसकी सेवा करने से कुछ भी दुर्लभ न होगा। संसार में स्त्रियां इसका नाम स्मरण करके पतिव्रता रूपी तलवार की धार पर चढ़ जाएंगी।
शैल सुलक्षण सुता तुम्हारी, सुनहु जे अव गुण दोई चारी। अगुण अमान मातु पितुहीना, उदासीन सब संशय छीना। हे पर्वतराज, तुम्हारी कन्या सुलक्षणी है। अब इसमें 2-4 अवगुण हैं, इन्हें भी सुन लो। गुणहीन, मानहीन, माता पिता विहीन, उदासीन, संशयहीन, लापरवाह। जोगी जटिल अकाम मन, नगम अमंगल भेष। यही स्वामी यही कहाँ मिलए, परिहस्त असरेख सियावर राम। जय जय राम मेरे प्रभु राम, जय जय राम। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजर बिहारी। राम सिया राम, जय जय राम। योगी जटाधारी, निष्काम हृदय, नंगा और अमंगल भेष वाला ऐसा पति इसको मिलेगा। इसके हाथ में ऐसी ही रेखा पड़ी है। सुन मुन गिरा सत्य जिय जानी, दुख दंपत हैं उमा हर्षानी। नारद हूँ यह भेद न जाना, दशा एक समझव वे लगाना। नारद मुनि की वाणी सुनकर और उनको हृदय में सत्य जानकर पति पत्नी हिमवान और मैना को दुख हुआ और पार्वती जी प्रसन्न हुई। नारद जी ने भी इस रहस्य को नहीं जाना, क्योंकि सबकी बाहरी दशा एक ही होने पर भीतरी समझ भिन्न भिन्न थी। सकल सखी गिरे जागिरी मैना, पुलक शरीर भरे जल नैना। होय नम्र सा देवरी सी भाषा, उमा सुवचनु हृदय धर राखा। सारी सखियां पार्वती, पर्वतराज, हिमवान और मैना सभी के शरीर पुलकित थे और सभी के नेत्रों में जल भरा था। देव ऋषि के वचन असत्य नहीं हो सकते, यह विचार कर पार्वती ने उन वचनों को हृदय में धारण कर लिया। उपजे शिव पद कमल सनेहु, मिलन कठिन मन भासन देहु। जनिकु अवसरो प्रीति दुराई, सखी उछांग बैठी पुन जाई। उन्हीं शिव जी के चरण कमलों में स्नेह उत्पन्न हो गया, परंतु मन में यह संदेह हुआ कि उनका मिलना कठिन है। अवसर ठीक न जानकर उमा ने अपने प्रेम को छिपा लिया और फिर वे सखी की गोद में जाकर बैठ गईं। झूठ न होय देवरी शिवानी, सोचहि दंपत सखी सयानी। और धरि धीर कहेहु गिरिराऊ, कहु नाथ का करें उपाऊ। देव ऋषि की वाणी झूठी न होगी, यह विचार कर हिमवान, मैना और सारी चतुर सखियां चिंता करने लगी। फिर हृदय में धीरज धरकर पर्वतराज ने कहा, हे नाथ, कहिए अब क्या उपाय किया जाए। कह मुनि सहिमवंत सुने, जो विद लिखा लीलार। देव धनुज नर नाग मुन, को न मेटन हार। सियावर रामचंद्र पद जय शरणम, शंकर हरिओम जय जय सिया राम। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजर बिहारी। राम सिया राम, जय जय राम। मुनीश्वर ने कहा, हे हिमवान सुनो, विधाता ने जो ललाट में जो कुछ लिख दिया है उसको देवता, दानव, मनुष्य, नाग और मुनि कोई भी नहीं मिटा सकता। बोल श्री रामचंद्र भगवान की जय।